ठीक, नीचे गाड़ी। ठीक। हेलो, सुनो भाई। ओ सर, मेरा गाड़ी चुरी हुआ यहाँ पर से, उसका चौक से। अब की हाँ, अरे वीडियो सब दिखा ले, इससे बढ़िया फ्लैश छपावे बाहर ले गाड़ी। हंडी लॉक कर, हंडी खोल के जबरदस्ती तब लेके गया। हाँ, वीडियो में हाफ पैंट पहने हुए हैं। हेलो। हाँ, कैसे? भेज दिलिए। अरे तो रजवा का गाड़ी खुली